मनजीत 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 जी, आज ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਰਪੰਚ ਚੁਣਿਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਵੋਟਿੰਗ ਨਾਲ ਚੁਣਿਆ ਜਾਣਾ? ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਹੀ ਵਧੀਆ ਹੈ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਨਾ, ਤੇ ਨਹੀਂ ਚਲੋ ਮਨਜੂਰ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਵੋਟਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਚੋਣਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਪੰਚਾਇਤੀ ਮੈਂਬਰ ਖੜੇ ਨੇ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਇੱਕ ਯੂਕੇ ਤੋਂ NRI ਆਏ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਚੋਣਾਂ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ? ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਮੈਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚੋਣਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਵੋਟਿੰਗ ਨਾਲ ਹੋਈਆਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵੋਟਿੰਗ ਰਾਈਟਸ ਹੀ ਸਹੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਸਹੀ ਆ, ਵੋਟਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਹੀ ਆ, ਹੈਨਾ। ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਸੀਗਾ, ਹੈਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਹੈਨਾ। ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਚਲੋ ਨਹੀਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਤੇ ਵੋਟਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਹੀ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ ਅੱਜ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੋਟਿੰਗ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਆ, ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁਛ ਸਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆ? ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ, ਕਾਫੀ ਰਸ਼ ਆ, ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ। ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਚੁਣਨਾ ਸਹੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੋਟਿੰਗ ਰਾਈਟ ਸਹੀ? ਬੋਥ, ਦੋਨੋਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦਾ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਲੋਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦਾ ਆ। ਪੁਰਾਣੇ ਸਰਪੰਚ ਕਿੱਦਾਂ ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੈਸੇ ਪਰਸਨਲੀ ਖੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਪੰਚਾਇਤੀ ਮੈਂਬਰ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਚੋਣਾਂ ਲੜ ਰਹੇ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਯੂਕੇ ਤੋਂ NRI ਆ ਕੇ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਚੋਣਾਂ ਲੜ ਰਹੇ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਹੁਣ ਪੁਰਾਣੇ ਸਰਪੰਚ ਆ ਜਿਹੜੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਜਾਣਦੇ ਆ, ਜਿੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਖੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਅਗਰ ਉਹ ਜਿੱਤਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦਾ ਆ, ਜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਰਪੰਚ ਜਿੱਤਦੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ NRI ਉਹ ਵੀ ਇਸੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਆ। ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ NRI ਦੇ ਨੌਨ ਚ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈਗੇ, ਉਹ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਆਊਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਆ, ਹੁਣ ਆਏ ਆ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ, ਫਿਰ ਉਹ ਨੌਨ ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਖਾਸ। ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤਕਰੀਬਨ ਦੁਆਬਾ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੋਸਟਲੀ ਇਹ ਹੁੰਦਾ NRI ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ NRI ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਉਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਔਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟਿੰਗ ਨਾਲ ਹੀ ਚੋਣਾਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਵੀ ਕਦੇ? ਜਦੋਂ ਕਦੀ ਮੈਂ ਸੁਰਤ ਸੰਭਾਲੀ ਆ ਵੋਟਿੰਗ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਈਆਂ, ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਬਕਾ ਸਰਪੰਚ ਰਹੇ ਹੋ ਸੁਰਿੰਦਰ ਜੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਪੰਚਾਇਤੀ ਚੋਣਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪੰਚਾਇਤ ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜਾ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਚੋਣ ਲੜ ਰਹੇ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ UK ਤੋਂ ਆਏ NRI, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਦੇਖੋ, ਜਿਹੜੇ ਐਕਸ ਸਰਪੰਚ ਆ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਵੋਟ ਪੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਜਿਹੜੇ NRI ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮੰਸ਼ਾ ਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਪਿੰਡ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰੂੰਗਾ ਤੇ ਵੋਟ ਮੈਨੂੰ ਪੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਇਹ ਹੁਣ ਪਿੰਡ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਵੀ ਕਿਹਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਉਣੀ ਆ, ਕੀ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਡਿਪੈਂਡ ਆ ਜੀ। ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਬਕਾ ਸਰਪੰਚ ਸੀਗੇ, ਵਾਈਫ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੰਚਾਇਤ ਮੈਂਬਰ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਸਰਪੰਚ ਦੀ ਚੋਣਾਂ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ, NRI ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਯੋਗਦਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ? ਬਿਲਕੁਲ, ਦੇਖੋ ਜੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਵਿਕਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਵੋਟਾਂ ਮੰਗਦੇ ਆ, ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਵੋਟਾਂ ਮੰਗਦੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਦੇਖੋ ਪਿੰਡ ਕੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦਾ ਆ, ਇਹ ਨਗਰ ਦੇ ਹੱਥ ਵਾਸ ਆ, ਨਗਰ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਾਸ ਆ ਕੀ ਫੈਸਲਾ। ਪੰਚਾਇਤ ਮੈਂਬਰ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਰਪੰਚ ਚੁਣਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ NRI ਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵੋਟਿੰਗ ਹੋ ਗਈ। ਦੇਖੋ, ਕਾਰਨ ਤਾਂ ਕਈ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ, NRI ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਪੰਚਾਇਤ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਕੋਈ ਅੜ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਵੋਟਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਜੇਕਰ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਰੀਸ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਜਿਹਦੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਸਰਕਾਰ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਬਾਕੀ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਧੜੇਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਤੇ ਧੜੇਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਪਿੰਡ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ। ਪਰ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਆ ਉਹੀ ਹੋਣਾ, ਕੁਛ ਤਾਂ ਹਰ ਕੋਈ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ। ਸਰ, ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਮਰੀਕ ਜੌਹਰ। ਅਮਰੀਕ ਜੀ, ਆਪ UK ਸੇ ਕਬ ਆਏ ਹੋ ਔਰ ਕੈਸੇ ਆਪਕੋ ਵਿਚਾਰ ਆਇਆ ਪੰਚਾਇਤ ਕੀ ਚੁਣਾਵ ਲੜਨੇ ਕਾ? ਦੇਖੋ, UK ਸੇ ਮੇਰਾ ਆਨਾ ਜਾਣਾ ਲੱਗਾ ਰਹਤਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਵੈਸੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਇਧਰ ਹੈ, UK ਮੈਂ ਆਤਾ ਜਾਤਾ ਹੂੰ, ਹਰ ਕੋਈ ਜਾਤਾ ਕੰਟਰੀ ਸੇ ਬਾਹਰ ਕਾਮ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਮਿਲਨੇ ਗਿਲਨੇ ਕੇ ਲੀਏ। ਤੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਜੋ
किसी को जरूरतमंद उसकी सेवा करता हूँ। जो हमारे पुरखों ने हमारे को सेध दी है, माता पिता ने जो सिखाया, हमारे माता पिता यही करते थे, चैरिटी वर्क ज़्यादा करते थे, हम भी उसी लाइन में जब बड़े हुए तो उसी लाइन में रहे। मैं भी एक रेडियो आर्टिस्ट हूँ, टीवी आर्टिस्ट हूँ, तो मीडिया में मेरे को मास्टर जी में पहचानते, जिसको देख रहे हैं मुझे आज मास्टर जी से आप बात कर रहे हैं, रेडियो के ऊपर मुझे देखने आते लोग के कौन है मास्टर जी, कभी जर्मन से बगैर बोले चले गए कि देखना है मास्टर जी को, आज शायद देख रहे होंगे मेरे को। तो कैसे ख्याल आया कि सरपंच के चुनाव लड़ने चाहिए, क्योंकि बहुत सालों से आप विदेश में रहते हैं और इस बार आप चुनाव लड़ रहे हैं, तो ख्याल कैसे आया सरपंच बनने का? मैं जब भी इधर आता हूँ, कभी कभी हमारी खेती इधर है, हमारा हम जिम्मेदार है, खेती करते हैं हम, ट्रांसपोर्ट है इधर, तो हम इधर आते जाते, जब गांव में जिधर रहते हों हमारा फर्ज बनता है उस गांव के सुधार के लिए, बच्चों बच्चियों के लिए कुछ ना कुछ करें। स्कूल में मैं जाता हूँ, बच्चे बच्चियों को मैं दसता हूँ कि कैसे जिंदगी पढ़ेंगे तो कैसे आप ऊपर जाएंगे। एक विद्या ही है हमारे पास जो चुराई नहीं जा सकती, लुकाई नहीं जा सकती और कोई इसको छीन नहीं सकता, कहीं भी दुनिया में चले जाओ। जो ख्याल ऐसे कि जब मैं इधर गांव में आता हूं तो मेरे को पहुंचते हैं गांव के लोग के हमारे को ये समस्या है, स्कूल में पानी ठंडा चाहिए, स्कूल का लेंटर गिरने वाला उसको ठीक करना, स्कूल की ग्राउंड को ठीक करना, इंटरलॉकिंग लगाना, किसी की बांह टूट गई सी, मैंने बोला कोई बात नहीं मैं करता हूँ, वो करता रहा। फिर ख्याल आया लास्ट से, लास्ट ईयर मैं इधर एक गांव में जगह है तमालीशा, उधर मेला था, मैं उधर पहुंचा तो मेरे को तीन लड़कियों ने अप्रोच किया कि अंकल जी हमारे गांव में कभी मेला नहीं हुआ, तीयों का त्यौहार नहीं हुआ, आप करवा सकते? मैंने बोला आपने बोल दिया तो हो गया, ये तो समाज भलाई के काम हो गए। समाज भलाई मैंने ये पूछा है कि ख्याल कैसे आया, उसके बाद सरपंच के चुनाव आप लड़ना चाहते हैं? उसके बाद आस्ता आस्ता मेरे पास आए कि जो पिंड के विकास के लिए गलियां नालियां का काम है, इसके जो पैसे ले जाते हैं हमारे से कैश लिया जाता है, हमारा काम फिर भी अधूरा रह जाता है, तुर नहीं चढ़ता। मैं कहूँ क्यों, कि बोलता है कि जो सरपंच है, जो पंच है वो ले जाते हैं लेकिन काम फिर भी रह गया, मैंने देखा गलियों का दूसरे का बीच छोड़ गया, तो हमारे को समस्या है। मैंने बोला भी ऐसे होना नहीं चाहिए, मैं कई काम कराए जो कि पंचायत से ऊपर उठ के रास्तों में मिट्टी पाया, रास्ता ऊंचा किया, लेकिन 3-4 फुट नीचे था उसके अंदर 87 ट्रॉली मिट्टी की डाला, उसको ग्राउंड की तरह बना दिया, ग्राउंड में लाइट्स लगाई, जो ग्राउंड में खेलते हैं उसके आसपास लाइटें लगाइयाँ, उस साइड में जो अपनी रास्ता आता है, सड़क आती, रोड आती है गांव को, उसके ऊपर लाइट लगाई, पुलिस स्टेशन में लाइट लगाई, और पुलिस स्टेशन में इन्वर्टर नहीं था, मेरे को आए पुलिस ऑफिसर के हमारे को इन्वर्टर चाहिए, मैंने बोला चलो, ऐसे में सेवा करता रहता हूँ, हमारी संस्था है। सर मैं वो बात समझ गया, मैं ये पूछ रहा हूँ चुनाव लड़ने का ख्याल कैसे है कि आप सरपंच क्यों बनना चाहते हैं? उसके बाद मेरे पास आते कि सरपंच हमारे से पैसे ले जाता है कि कैश, और हमारे को रसीद भी नहीं मिला तो हमारा काम भी नहीं धुर चढ़ा। मैंने बोला ऐसा नहीं होना चाहिए, तो मेरे साथ भी ऐसा होने लगा था लेकिन मैंने कैश दिया नहीं, और मैंने उसके अकाउंट में, पंचायत के अकाउंट में पैसे डालने के लिए बोला, मेरे को पर्सनल अकाउंट भेजा जाता, मैंने पर्सनल अकाउंट में बैंक में से गए नहीं पैसे, तो मेरे को पता चला ये पर्सनल अकाउंट दे रहे हैं। फिर आस्ता आस्ता लोग हमारे मेरे को अप्रोच करते कि हम खुश नहीं है सरपंच से, हमारा काम नहीं होता, कोई गांव का फैसला है थाने में चला जाता है, ये पिंड के मुखिए का काम होता है। उसके बाद मैंने पूछा सरपंच है कौन, तो बोलते कि मिसिस करमजीत है लेकिन काम उसके हस्बैंड करते हैं, वही सरपंच जी के साइन करते, मेरे सामने भी, मैं झूठ नहीं बोलता, मैं सामने बोलूँगा। मैं एक फाइल लेके गया एक सीधा करने के लिए कि ठीक है बात, मैंने उसके बोला मैंने स्टैंप लगाना है इसके ऊपर, सरपंच की मोर करानी, उसके सिग्नेचर चाहिए, तो बोलता लाओ फाइल, मैं लेके चले गया, मैं जो फाइल अपने टेबल के रखा उसे लिखा करमजीत कौर, स्टैंप लगाया, अपने हाथ से साइन किया। मैंने बोला आप सरपंच है? बोलता हाँ। मैंने बोला आप तो सरपंच नहीं, आप तो गुरबख्श सिंह है, ये करमजीत लिखा, और बोलता नहीं, मैंने बोला गलत किया, मैंने रख लिया, मैंने एप्लीकेशन आगे किया नहीं, मैंने बोला गलत है, मैंने रखा नहीं। फिर लोगों की आवाज़ सुनी, हमारे से ऐसे होता है, अच्छा नहीं, मैंने बोला, मेरे को बोलते क्यों नहीं आप आते आगे, मैंने बोला ओके, मैं सर्वसम्मति में आना चाहता हूँ कि सर्वसम्मति हो तो अच्छा है, गाँव की भलाई के लिए, हम गाँव की भलाई के लिए करना, छोटा सा गाँव है हमारा, इसमें कोई 1100 कुछ वोट है, 300-350 घर होंगे। तो फिर मेरे मन में आया कि मेरे को अप्रोच की जाती है
तो क्यों ना मैं आगे आ जाऊं। तो कुछ गांव के पतवंती सज्जन मेरे को मिले, मीटिंग हुआ, मैंने बोला कि देखो मैं आ सकता आगे लेकिन सर्वसम्मति से हो गया फैसला, सर्वसम्मति हो जाएगा, फिर एक मीटिंग बुलाई जाती कि आप वोटा पड़ती तो फिर भी आप आगे आओ। मैंने बोला ठीक है मैं आगे आ जाऊंगा, मैं आप कहते हैं तो मैं वोटों में भी आ जाऊँ, पर लेकिन वोटों के हक में मैं नहीं हूँ, वोट डाली जाए, पिंड में पार्टीबाजी हो जाती है, मैं अमन अमान चाहता हूँ, मेरे को कभी गुस्सा नहीं आता, मेरे को कभी कभी को बोल भी जाता मैं बोलता कोई बात नहीं, मेरे को हमारी महिलाओं से भी बात हुई, लोगों से भी बात हुई, तो उन्होंने कहा एक तो कह रहे कि ये बाहर से आए हैं लोग, ज़्यादा कोई परिचित नहीं है इनसे, तो क्योंकि जो पिछले थे जो महिला जो पहले सरपंच थी, साहब का सरपंच है, तो वो कह रहे हैं कि हम ही उनको ज़्यादा जानते हैं, उन्होंने कहा कि आपने बोला साहब का सरपंच, आप साहब का सरपंच से मिले, आप बताओ आप मिले साहब का सरपंच को, जो सरपंच में खड़े हम तो उनसे मिले नहीं, वो साहब का सरपंच का नाम आपको पता क्या है, आप बता दीजिए क्या नहीं, उसको फिर आप साहब का सरपंच को नहीं मिले, उसके हस्बैंड को मिले होंगे ना, वो तो पंच थे, वो सरपंच नहीं थे, ठीक है। देखो हमारे सीएम साहब उसने टीचर्स बाहर भेजे कि बाहर की टेक्नोलॉजी लो, कैसे स्कूल में हम बच्चों को उच्च विद्या दे सकते हैं। मेरे मन भी मैं उधर एएनई में हूँ, इन्वायरमेंट एजेंसी जो इन्वायरमेंट हमारी चलती, मैं उधर हूँ, मैं उसकी स्टडी किया, मैंने बोला क्यों ना मैं अपने गांव के लिए कुछ करूँ तो कुछ इसको सहूलत मिले, जो मेरे को चुनाव मैनिफेस्टो का बोर्ड लगा रखा है, काफ़ी उसमें फैसिलिटी देने की बात की है जी, आपको लगता है कि लोग आपको सरपंच चुनेंगे? देखो मैंने अपना आगे रखा कि मैं मैनिफेस्टो ए मैं लेके आ सकता हूँ, और पहले बहुत कुछ गांव के लिए लाया हूँ तो मैं ये कर सकता हूँ, अगर मेरे को आप चाहते हैं, हमारा पक्ष है कि जो गांव के मुख्य लोग हैं, हमारी कम्युनिटी है, उसके आगे हम रखें कि हम ये कर सकते हैं, आगे उसकी मर्जी है उसने किसको चुना है, ये सभी जनता के हाथ में होता है, एको एक अधिकार है हमारे पास जो वोट का है, हम उसको कह सकते हैं मेरी वोट है, मेरा हक है, मैं जिसको मर्जी दूं। बच्चा पामे एक माँ बाप के दो तीन बच्चे हों लेकिन माँ बाप फोर्स नहीं कर सकते, हस्बैंड वाइफ एक दूसरे की मर्जी है, मैं भी इस उम्मीदवार को चाहता हूँ। इसका इलेक्शन लड़ रहे हैं आपके जी, वो कह रहे हैं कि ये तो सिर्फ अपना शौकिया तौर पूरा करना चाहते हैं सरपंच बन के, इनको कोई गाँव से लेना देना नहीं, गाँव का कोई विकास नहीं किया है। देखो गाँव में मैं गया उधर दूसरी तरफ, मैंने बोल जाके जो बुजुर्ग है उसको आशीर्वाद लेने के बोला, मेरे को बोलता है कि बच्चा आप बहुत अच्छा किया आप खड़े हुए, मैंने बोला क्यों, बोलता हमारे पास आ रहे थे, बोलता हमारे आगे कोई खड़ा ही नहीं होता, हम ही हैं, क्यों बोलते कि हम उसको बोला काका ऐसे नहीं बोली जा कोई जम पड़ेगा। तो एक और इस गांव का व्यक्ति था, उसका नाम छोटा काला बोलते उसको, उसका पूरा नाम नहीं पता मैंने, उसका नाम की पूरा काले का, उसने शुरू किया कि मैं भी अगेंस्ट करता हूँ मैं आता हूँ आगे, तो उसका नाम फिल करने के लिए हम गए, तो उसका देखा वोट लिस्ट में नाम ही नहीं है, फिर हमने मैं ते सुरजीत पाल ने ये उस काला भाजी साडा असी दो दिन लगाए, रात को 12:30 एक बजे तक एसटीएम के ऑफिस में बैठे कि जो वोट नहीं काटी गई है वो क्यों काटी गई, 140 वोट काटी गई, हम एक वोट ढूंढेंगे 140 वोट, मेरे पास प्रूफ है, जो हमने बीएलओ के साथ बैठ के उधर बैठ के बातें करके वोट वापस डाली, दो दिन लगे हमारे को, उस टाइम पे सारी लिस्ट जा चुकी सर, थी। अभी वोटिंग में थोड़ा समय बचा है जी, क्या लग रहा है कि लोग तो वोट करने आ रहे हैं, आ रहे हैं, लग रहा है कि इस बार आपको सरपंच चुनेंगे? देखो मेरे को इसकी कोई ऐसा नहीं कि चुनाव जो है वो लोगों के हाथ में है, जिसको मनपसंद चाहते हैं उसको चुनेंगे, दो मल खाड़े में घुलते हैं, हम फ्री स्टार रेसलर हैं, हम बहुत जो कंपटीशन है हारे हैं बहुत जीते हैं, हार जीत बनी है हमारे को, कोई ऐसा नहीं कोई भी हमारे से जीता है हमारे को कोई ऐसा मन में आएगा नहीं वो क्यों जीत गया या मैं क्यों जीता हूँ, मैं जीता हूँ मेरा सर नहीं बड़ा होएगा, मैं किसी को बाद में शो नहीं करूँगा, मैं ऐसा ठंडे से भागता हूँ, मैं अमन अमान ठंडा चाहता हूँ, आज भी मेरे को गर्मी से बोले अबतवा बोले, मैं वोट पाने के लिए लाइन में लगा हुआ, मेरे को जाके जो साहब का सरपंच का हस्बैंड था जो उम्मीदवार है कैंडिडेट है मेरे को पूछता है तुम इधर क्यों खड़ा, मैंने बोला भाई जी मैं इधर खड़ा हो सकता हूँ
मैं वोट पाने आया हूँ। तू वोट पाने आया? मैंने बोला लाइन वोट पाने की है, मैं वोट पाने के लिए खड़ा हूँ। मैं तेरे को कल का देखता हूँ, मैंने बोला, और मैं तेरे को देखूंगा, मैंने बोला अभी देख लो, मैं इधर खड़ा हूँ, मेरी फोटो खींच लो, देखना है तो कोई नहीं देखेंगे। मैं थोड़ा ऐसे हो गया, मैं कहा भाई माफ करना, उधर कोई 60-70 लेडीज और जेंट्स खड़े थे, उसने देखा कि ऐसे बोला, मैं ठंडा, मैंने बोला ऑफिसर को, मैं अपसेट हो गया, मैं अभी वोट नहीं डाल सकता, मैं थोड़ा पानी पी के वापस आऊंगा। तो वापस आया, उसके बाद जब देखा तो मैं अभी ठीक हूँ, मैं वोट डालने गया। फिर पुलिस ऑफिसर आए कि जॉर्ज साहब आप पहले आगे आन के वोट डाल दो कि आपको कुछ ऐसे ना बोले। मैंने बोला ठीक है, आपको लोग सरपंच चुनेंगे। देखो उम्मीद सबको होती है, होता हुआ जो मंजूर है खुदा होता है, जो खुदा नु मंजूर है वो हो जाएगा, लिखा है पहले ही नसीब में। हम तो अभी टाइम की वेट करते हैं, सबके मन में पहले ही है हम किसको चुनाव जिताना है, किसको नहीं जिताना है, लोगों के अंदर पहले ही है। एक इतनी बात है कि जो भी हमारे को फैसला आएगा हम उसको स्वीकार करेंगे, लेकिन जो हम गांव के लिए काम करते हैं, करते थे, करते रहेंगे और करेंगे, सरपंच पंच कोई भी आए हम उसके साथ हैं, पिंडवासियों के साथ। गुरबख्श सिंह, गुरबख्श जी, आप पंचायत इलेक्शन में सरपंच का चुनाव लड़ रहे हैं, एक तरफ जो यूके के NRI हैं जोहल वो भी चुनाव लड़ रहे हैं, तो कैसे देखते हैं कि लोग किसको इस बार जो सरपंच चुनेंगे? सरपंच पिछली पंचायत में मैं पंचायत मेंबर रहा, पंचायत मेंबर तौर पर विकास के काम बहुत ज्यादा किए, वो पिंड नवा है, उन सिर्फ पर्सनल इशू लैके तुरे, पिंड वास्ते कुछ नहीं लैके तुरे, अभी पिंड के विकास लैके तुरे। उन्होंने कहा कि लोग उनके पास जाते थे, वो कह रहे कि पंच सरपंच जो काम नहीं करते थे कि आप ही जो इलेक्शन लड़ो और गांव का जो जो विकास का काम है वो करो। काम का विकास का काम गांव वालों को बताया, सभी किया है, सर्वसम्मति से मुझे चुना था पहले सरपंच, उसने आकर सर्वसम्मति के अलावा उसने आप कागज भर दिए। उन्होंने एक आरोप भी लगाया कि वो कोई काम के कारण कोई फाइल लेकर आए थे और आप सरपंच, क्योंकि आपके जो पत्नी है वो सरपंच थी तो आप उनकी जगह मोहर लगाते थे, आपने ही साइन वगैरह कर दिए, कह रहे कि वो कह रहे कि सरपंच ही मैं। ये कैसे हो सकता है? ये उनका आरोप नहीं है, हो ही नहीं सकता ऐसे, जो साइनिंग अथॉरिटी है वही साइन करेगा, मैं कैसे कर सकता हूँ। और दूसरा ये भी कहा है कि जो ग्रांट थी वो ग्रांट का जो पैसे थे वो कहते ये खा गए और इन्होंने कोई विकास का कार्य नहीं। गांव में मेरे में सभी डिपार्टमेंट ने इंक्वायरी की है, जो पैसा लगा है ना ग्रांट से डबल है, काम नहीं लगा, कभी भी इंक्वायरी करा लो, किसी से भी करवा लो। तो क्या कारण समझते हैं यूके से आके जो सरपंच का चुनाव लड़ रहे हैं जोल, क्या कारण हो सकता है? वो पर्सनली है, उसका पर्सनली सोच रहा है, सिर्फ तैयार के जाऊंगा सरपंच जी का अपना। नहीं तो ये क्या शौक है उनका या? शौक है, शौक। कैसे शौक? कैसे शौक ही है, वो किया ही नहीं काम, दो चार काम किए है, सारे काम बोल के मुकर गया। वो तो कह रहे हैं कि मैंने स्कूल के लिए जो पैसा खर्चा, यहाँ पे त्योहार मनाना था उसके लिए रोक टोक की गई थी आपकी तरफ से, वो भी मैंने करवाया। नहीं रोक टोक, और भी कहते कॉलोनी का कोई जो काम था वो भी करवाया। नहीं कोई नहीं करवाया, गलत तो बोल रहे हैं। स्कूल का काम पिछले 10 सालों में हुआ, मेरी वाइफ पहला पंचायत मेंबर थी, उसके बाद सरपंच थी, मैं उसके साथ पंचायत मेंबर था, जो स्कूल का रंग का काम है जो सारा कराया यहीं कराया, टाइल लगाई उन्होंने 2000 वो लगा के सारा क्रेज नहीं ले सकता। तो क्या लगता है कि आखिरी समय रह गया वोटिंग के लिए, तो लोग इस बार किसको फिर सरपंच चुनेंगे? हम सो पारी बहुमत से जिताएंगे हमको।